तो हेलो भाई लोगों, कैसे हो आप सब। आज मैं जैसे अपना होम थिएटर चलाने की सोच रहा था। मैंने जैसे इसमें पावर दी, लेकिन इसमें कोई लाइट वगैरह नहीं आ रही थी। तो मैंने सोचा कि, और इसमें खाली हमिंग की आवाज आ रही थी। तो मैंने सोचा कि चलो इसमें गाने प्ले करके देखते हैं। शायद इसमें गाने प्ले करा, लेकिन तब भी इसमें कुछ आवाज नहीं आ रही थी। और खाली हमिंग की आवाज आ रही थी। मैंने सोचा कोई तार में दिक्कत होगी, तार को चेक करा, लेकिन उसमें भी कोई दिक्कत नहीं थी। मैंने सोचा शायद इसके आउटपुट या इनपुट के तार में भी कोई दिक्कत होगी। तो मैंने सोचा चलो इसको पीछे देखते हैं, शायद इसमें कोई दिक्कत होगी। तो मैंने इसमें पीछे चेक करा, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने सोचा कि चलो इसमें पैनल खोलते हैं आगे का, और उस पर चेक करते हैं। जैसे ही मैंने आगे का पैनल खोला और उस पर चेक करा, तो इसके जो कनेक्टर्स थे वो लूज हो रखे थे। एम्पलीफायर का जो केबल था वो भी लूज हो रखा था। और जो हमिंग की आवाज आ रही थी उसके लिए हमने रेडिएटर में एक तार शॉर्ट करके एम्पलीफायर में कनेक्ट कर देना था। तो इसलिए मैंने इन तीनों को कनेक्ट करा, और उसके बाद जो रेडिएटर से तार निकाली वो एम्पलीफायर में शॉर्ट कर दी। जैसे ही मैंने ये सब करा, उसके बाद मैंने इसको टेस्ट करने का सोचा। तो सबसे पहले मैंने इसको पावर दिया, और उसके बाद हम गाना चेक करके देखेंगे। तो जैसे ही हमने इसको पावर दिया और उसके बाद हमने सोचा म्यूज़िक को प्ले करें। अब हमने म्यूज़िक को जैसे ही प्ले करा और अब हम प्ले कर देते हैं। और आप देख सकते हैं कि इसमें से अब आवाज़ आने लग गई है। तो आई होप यू लाइक दिस वीडियो। प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब आवर चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय।